अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। अगर आप अपने मोबाइल में इको साउंड सिस्टम करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल सही है। जैसे कि आपने ये आवाज़ सुन रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में रिकॉर्ड हो रही है। आप भी इस तरह रिकॉर्ड कर सकते हो, तो ये वीडियो एंड तक देखिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो दोस्तों, मैं अपने प्ले स्टोर में आ चुका हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आपने लिखना होगा इको साउंड इको वॉइस रिकॉर्डर, ECHO लिखोगे तो सबसे पहले वाले आपके सामने आ जाएगा। इस पर आप लोगों ने क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद जो तीसरे नंबर पर है इको प्रोजेक्ट न्यू, इस पर आपने क्लिक करना है और उसको डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने पहले डाउनलोड हुआ रखा है, तो मैं सिंपली इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पर आना है सेटिंग में आने के बाद ये आपके पास ऑफ पड़ा होगा, इसको आपने ऑन करना होगा। और यहाँ पर आपने जो चॉइस करने हैं वो आप खुद कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे शुरू में दिखाया उसी तरह आप अपने मुताबिक और अपने ज़मीन के हिसाब से कर सकते हो। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप आए हमारे चैनल पर न्यू हो तो उसको सब्सक्राइब क्यों कर रहे हो यार? नहीं करो, छोड़ो यार। सब्सक्राइब करने से क्या होगा? अगर तुम कुछ देखना है तो जाके यूट्यूब पे सर्च कर लोगे यार। छोड़ो यार, सब्सक्राइब करो यार, क्या करो यार, तुम जल्दी करो यार। तो बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह।